वेलकम टू फूड ट्रैवल एंड ऑटो। आज हम लोग बनाएंगे पॉपकॉर्न माइक्रोवेव में। इसके लिए आप ले सकते हैं माइक्रोवेव सेफ बाउल और आप पॉपकॉर्न का पैकेट फाड़ के उसमें हाफ पैकेट उसमें डाल सकते हैं। फिर इसको कवर करेंगे लेकिन थोड़ा सा हल्का खुला छोड़ देंगे। फिर हम लोग इस बाउल को माइक्रोवेव में डालेंगे। और आप देख सकते हैं इसको हम लोगों ने हल्का खुला छोड़ दिया है। अब हम लोग माइक्रोवेव करेंगे और 3 मिनट्स का टाइमर सेट करेंगे और स्टार्ट। हम लोगों ने लिया है सदर्न स्पाइस फ्लेवर एक्ट पॉपकॉर्न। ये बहुत ही क्विक प्रोसेस है और इसके लिए आपको और कोई अरेंजमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लोग इसको निकालेंगे। देख सकते हैं ये पॉपकॉर्न एकदम स्वादिष्ट पॉपकॉर्न